हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने काम कर रहे होंगे। मेरा नाम है दशरथ और मैं आज आपको बारिश होता है तो टार टूर ऐसे जो आवाज़ करता है मेंढक, तो उस मेंढक से आपसे मिलवाता हूँ। तो चलिए चलते हैं। मैं अपने खेत पहुंच चुका हूं और यहाँ पर जो खेत है वहाँ पर जो टर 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 करके आवाज़ कर रहा है मेंढक, उससे आपको मिलवाता हूँ। तो ये देखिए पकड़ लाया हूँ, ये है मेंढक, जिंदा है। ये रात भर रो रो के थक गया है और ऐसे ही बैठा हुआ था, तो मैं इससे सोचा वीडियो बना के आपको दिखाऊँ। बहुत ही डेंजर दिखता है, देखिए आगे भी देखिए, पीछे देखिए। और ये जिंदा है, पैर और हिल रहा है इसका, बहुत डर लगता है। ये देखिए पानी जब भी पहला वाला गिरता है और खेत में पानी जब भर जाता है तो ये ज़्यादा ही टर टर करता है और इसका आवाज़ आपको बहुत सुनने को मिलता होगा, सुने होंगे आप भी। और ये मेरे साथ है मेरा भतीजा और भतीजी नीति। आज सुनाओ हाथ से चावल कैसा लगा आपको? मेंढक देखे कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। पकड़ोगे? देखिए मेंढक, वाओ थक गया तो अभी ऐसा बैठा हुआ है। बाकी ये तालाब में देखने को मिलता है, तालाब या मूड़ा बोलते हैं जिसे। तो देखिए ये मेंढक है और मैं इसका आवाज़ सुनाता हूँ लाइव। खेत और इस यहाँ पे बहुत ज़्यादा टेर टेर रो रहा है मेंढक। मेरे को बहुत डर लगता है मेंढक को, जो भी जीव जंतु होते हैं बहुत डर लगता है। लेकिन ये जिंदा है या मुर्दा उसको दिखा रहा हूँ आपको। प्लीज़ आप लोग कमेंट ज़रूर करिए क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोगों का कमेंट देख के। यहाँ बस तो नहीं जा रहा है, थोड़ा कम पानी में रखा था तो जाएगा सोचा, तो नहीं गया। तो मैं ज़्यादा पानी में लेके जाता हूँ और दिखाता हूँ आप लोगों को। ये पानी का और चले गया, जिंदा था चले गया। Let it bang, bang. ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।